जिसने मुझे जिस रूप में चाहा, मैं उसे उसी रूप में मिला। जो मैं तुम्हारा शिव हूं, वो केवल तुम्हारा शिव। जो मैं नारायण की दृष्टि में हूं, शिव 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 शिव, वो केवल उनका शिव हूं। आदे अनंत शिव योगी, मैं प्रत्येक के लिए उसके मन अनुकूल हूं। आदे अनंत शिव, किंतु तुम अपनी दृष्टि के शिव के लिए दूसरों की दृष्टि के शिव स्वरूप को ध्वस्त क्यों कर रहे हैं?